अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। मैं हूं फ़ारूक। एक मिनट, स्कैनर लगा हुआ है। मैं हूं फ़ारूक और आप देख रहे हैं फ़ारूक ऑटो इलेक्ट्रिशियन यूट्यूब चैनल। गाड़ी है होंडा सिविक। ये मेरा ख्याल है 23-24 मॉडल है। तो इसकी हम ट्यूनिंग करेंगे। 2 साल से गाड़ी की ट्यूनिंग नहीं हुई है, पूरे 2 साल से। ठीक है, ये देखें प्लग की हालत देखें। अली अली 2 सालों से गाड़ी ऐसे ही चल रही है। बगैर ट्यूनिंग किए। ये इसके प्लगों की हालत है। ये इसकी थ्रॉटल की हालत है। ठीक है, ट्यूनिंग में आपको पता है सबसे पहले जो है ना, इसके प्लग, ठीक है, थ्रॉटल, मैप सेंसर, उसके बाद EGR और ऑक्सीजन सेंसर, ये साफ़ होने चाहिए। तो बस यही ट्यूनिंग होती है और कोई ट्यूनिंग नहीं होती। बाकी इस गाड़ी में एक मसला है, गाड़ी झटके मार रही है बहुत ज़्यादा, तो इसका भी हल करना है। हम तो इसमें केमिकल डालते हैं एक सलेंसर में जर्नल ट्यूनिंग करने के लिए। तो आपकी मर्ज़ी है डालना डाल लें, नहीं डालना ना डालें। हार्पिक भी डालते हैं, लेकिन बेहतर यही है इसको कैटालिटिक कन्वर्टर क्लीनर जो है ना, वहाँ पे लेके जाओ, वहाँ से साफ़ करवाओ। ये सेंसर की रेजिस्टेंस से साफ़ होनी चाहिए। ये देख रहे हो अंदर रेजिस्टेंसें लगी हुई हैं। इनके ऊपर मिट्टी कचरा नहीं होना चाहिए। इनके ऊपर मिट्टी कचरा होगा तो आपकी गाड़ी सही काम नहीं करेगी। और ये साफ़ होने चाहिए। यहाँ पे पानी के ट्रेसेस नहीं होने चाहिए। ये इसका अपना जैनवन है होंडा सिविक का। थ्रॉटल खोल रहे हैं इसकी। ये इसकी कोयलें हैं। कोयलें भी 2 साल बाद ही खुली हैं। ऑक्सीजन भी गंदा। जाली तो साफ है। ये थ्रॉटल की हालत देखें जी। ये हालत है थ्रॉटल की। इसको अच्छे तरीके से हमने धोना है, वॉश करना। और इसका ये पाइप चेंज होगा। ये पाइप फारिग है। ये पाइप मैप सेंसर से थ्रॉटल को रीडिंग देता है। ये सारा जो कचरा है ना, ये इंजन के अंदर जाता है। अब अगर ज़्यादा बड़ी वाली ट्यूनिंग करवानी हो कि मेरी हर चीज़ इंजन की खोल के साफ़ करो, इंजन डीप फ्लैश करो, ठीक है, सलेंसर वॉश करो, फिर इस पर ख़र्चा होता है काफ़ी ज़्यादा। फिर हम गाड़ी वाले को बता देते हैं कि भैया इस पर तो वो ज़्यादा ख़र्चा है, करवाना है तो आपकी मर्ज़ी, नहीं करवाना तब भी आपकी मर्ज़ी। हम क्या कह सकते हैं। अगर वो कहते हैं कर दो, फिर हम कर देते हैं, नहीं तो फिर हम रहने देते हैं। जितना करना होता है उतना ही कर देते हैं बस। अभी जो मेन इसके पॉइंट्स हैं ना, अभी आपको मैं इसकी कैलिब्रेशन का भी बताऊंगा, और ये जो गाड़ी झटके मार रही है वो भी इसमें क्लियर होगी इंशाल्लाह।
आप जा रहे हो ये इसका स्पेशल टूल होता है इसको खोलने के लिए। मैं कहाँ गया, ये पड़ा। ये स्पेशल टूल होता है, ये यहाँ पे ऐसे रख के ये यहाँ से टाइट होता है। ये मैप और थ्रॉटल, ये सारी चीज़ें ना अच्छे तरीके से धोनी है। इसका रिंग ठीक होना चाहिए, इसकी जो रबड़ है ना ये ठीक होनी चाहिए। यहाँ से हवा नहीं लेनी चाहिए गाड़ी, हवा लेगी तो काम ख़राब करेगी। पेज सही टाइट होनी चाहिए। देख रहे हो कितना गंद निकल रहा है इसमें से। ब्रश से अच्छे तरीके से इसको साफ़ करना है, कार्बन नहीं होना चाहिए इसमें। अच्छा बात गाड़ियों की ना, ये अगर आप थ्रॉटल साफ़ कर देंगे, मतलब थ्रॉटल साफ़ करे बगैर आप गाड़ी की कैलिब्रेशन कर देंगे, अगर आरपीएम अप डाउन है फिर आपकी गाड़ी स्टार्ट कोई नहीं होएगी। होंडा रिवर्स में भी ये मसला आया है और ये होंडा सिविक में भी आया है। ये देखें अब हाथ के साथ इसने थ्रॉटल खोली है, अगर आप इसकी कैलिब्रेशन नहीं करेंगे थ्रॉटल की तो ये गड़बड़ करेगी, गाड़ी आरपीएम स्टेबल नहीं करेगी, स्मूथ नहीं करेगी। फिर बाद लोग परेशान हो जाते हैं कि यार ये मेरी गाड़ी के साथ क्या बन गया। लेकिन होता यही है कि आप कैलिब्रेशन नहीं करते थ्रॉटल खोलने के बाद, जिसकी वजह से गाड़ी काम नहीं सही करती। अभी गाड़ी वाले से पूछा, प्लग कह रहा है महंगे हैं, फिर कहते हैं यही डाल दो। फिर हमने इसको, है तो प्लग ठीक है ये, मतलब यहाँ से लीक नहीं है। अगर यहाँ से लीक होंगे ना प्लग, यहाँ से हो जाएंगे जब ब्राउन, तो फिर प्लग फारग होंगे, तो फिर हमने गाड़ी वाले को कहा ही नहीं, क्योंकि प्लग ठीक लग रहे थे देखने में। फिर उनका ख़र्चा ज़्यादा हो जाएगा, तो जहाँ पे ख़र्चा होने वाला है वो हम नया डाल रहे हैं, फालतू की चीज़ें नई नहीं डाल रहे। ये महंगा है काफ़ी, 3000 रुपये का है, इतना महंगा तो नहीं है, गाड़ी वाले के लिए कौन सा महंगा है, लेकिन 3000 रुपये का है। ये नया मंगवा लिया है। अभी तक हमारा गाड़ी पे सिर्फ ये 3000 रुपये खर्चा हुआ है, बाकी गाड़ी पे एक कार्बोरेटर स्प्रे आई है वो खर्चा हुआ है, और कुछ भी फ़िलहाल अभी खर्चा नहीं हुआ हमारा। थ्रॉटल फिट हो गई है सही क्लीनिंग करके, ठीक है। ऑक्सीजन फिट हो गया, मैप फिट हो गया, थ्रॉटल फिट होगी, प्लग फिट होगी, कॉइल फिट होगी। अब इसकी कैलिब्रेशन का बताता हूँ कैसे करते हैं, ठीक है। बस ये थोड़ी सी फिटिंग कर लें फिर बताता हूँ। अच्छा जी, ये पुल है श्याम चौक वाला, ये हमारी दुकान है। ये हमारी वर्कशॉप है जी, अंदर गाड़ियाँ लगी हुई हैं, सारी भरी पड़ी है, और ये मैकेनिक है जी। पूछ रहे होते हैं ना वर्कशॉप किधर है, तो ये जो साइड जा रही है ना ख़याम चौक वाली साइड पे, तो यहाँ पे इधर ट्रस्ट प्लाजा है, ट्रस्ट प्लाजा से आगे आएंगे तो ये काला बम्परों वाला है, काले के साथ एक वर्कशॉप छोड़ के साथ हमारी वर्कशॉप है, ठीक है। फिटिंग
फिटिंग मुकम्मल हो चुकी है। अब इसको स्कैन करते हैं और इसकी मैं कैलिब्रेशन का बताता हूँ आपको, इसकी कैलिब्रेशन कैसे होती है। अच्छा जी, स्कैनर ऑन कर लिया। स्कैनर फिर आपने पहले स्विच ऑन करना, फुल स्विच ऑन करना। 2 बार बटन दबाओगे स्विच ऑन हो जाएगा, ब्रेक दबाए बगैर। ठीक है, 2 बार बटन दबाओगे स्विच ऑन हो जाएगा। फिर इसमें हम होंडा सेलेक्ट करेंगे। होंडा सेलेक्ट करने के बाद 16 पिन DLC, ये देखें लिखा हुआ सिविक, इसका पार्ट नंबर है, इंजन ID है। ठीक है, विन नंबर है, चेसी नंबर जिसको बोलते हैं। गंदा हुआ हुआ स्कैनर। सिस्टम सिलेक्शन करेंगे और PGM डीजल इंजन सिस्टम, पेट्रोल ही होता है। होंडा वाले डीजल पता नहीं क्यों लिखते हैं। अच्छा, इसके बाद हम रीड फॉल्ट कोड करेंगे। कोई इसमें वो तो नहीं है, कोड तो नहीं है। एक रॉकर आ रहा है, ऑयल कंट्रोल सोलोनाइट का आ रहा है, हाई वोल्टेज, इसको क्लियर करेंगे। हाँ ठीक है, क्लियर है। अभी इसमें स्पेशल फंक्शन में जाएंगे। ठीक है, एग्जीक्यूटिंग द फॉलोइंग फंक्शन PHEV FHEV and RLX hybrid vehicle must be put into maintenance mode for the engine to run, refer to the service manual for detailed instruction। वो कह रहा है जितनी भी PHEV हैं उनको अपना मेंटेनेंस मोड में डाल के फिर काम करो, नहीं तो उसका इंजन खुद ब खुद स्टार्ट हो सकता है। ये थ्रॉटल लर्निंग पे जाएंगे। ठीक है, वो कह रहा है कि इक्विपमेंट विल रीसेट पी लर्निंग वाल नीड टू क्लीन द थ्रॉटल बट एट द सेम टाइम फ्रेश। वो कह रहा है पहले कर लेना उसको साफ़ थ्रॉटल को, फिर करना लर्निंग वाल को। अब कह रहा कर दूँ लर्निंग वाल रीसेट। इंजन बंद होना चाहिए, गाड़ी शिफ्ट में जो है वो न्यूट्रल में होनी चाहिए या पार्किंग में होनी चाहिए। ठीक है, पार्किंग ब्रेक लगी हो, ओके कर दें। कह रहा है मैंने लर्निंग वाल क्लियर कर दिया, थ्रॉटल बॉडी क्लीन करें और अगर कोई प्रॉब्लम बने तो उसको वर्कशॉप भेजें। सारी चीज़ें पखे AC स्पीकर लाइटें बंद होनी चाहिए। गाड़ी को बंद करें, 2 सेकंड के लिए ऑन करें। ठीक है, उसके बाद सेल्फ मारना, इंजन स्टार्ट करें, 3000 पे रखें जब अनलोडेड हो, यानी कि P और N पे हो। जब तक रेडिएटर फ़ैन का स्टार्ट नहीं होता या 90 डिग्री पे टेम्परेचर नहीं जाता तब तक इसको चलाना नहीं है। ठीक है, इंजन कम से कम जो है 5 मिनट तक आपने रेस नहीं देनी है। थ्रॉटल फैन इज़ रनिंग, डू नॉट इज़ रनिंग। वो कह रहा है 5 मिनट तक जो पक्का है ना वो नहीं चलेगा, वो उसमें काउंट नहीं करने आपने। ये TCM PCM हैज़ बिन रीसेट, ओके। और कह रहा कुछ गाड़ियों में ये रीसेट करते हुए ना गाड़ी जो है ना वो अप डाउन RPM शुरू कर देती है। ठीक है, अगर आप 10 मिनट के लिए इंजन को नॉर्मल स्पीड पे छोड़ देंगे वो ठीक हो जाएगा। ये हो गया कैलिब्रेशन। ठीक है, अभी स्विच बंद करना, ऑन करना है, 2 सेकंड के लिए वेट करना है, फिर सेल्फ मार देना। ठीक है, चेक इंजन गायब हो गया। ट्रैक्शन कंट्रोल लाइट आ रही है, वो आती है इसकी ABS में, वो भी चेक कर लेते हैं क्यों आ रही है। बारिश हुई है रात, तो हो सकता है कीचड़ वगैरह में से इन्होंने गुजारी हो, टायर स्लिप करवाए हों, इस वजह से भी लाइट आ जाती है। कैमरा कह रहा, इसको क्लियर करके देखते हैं। होंडा स्टार्ट पे क्लियर नहीं होती वैसे। कह रहा गाड़ी बंद करो, कह रहा गाड़ी ऑन करो। नहीं, गायब नहीं हुआ, ट्रैक्शन कंट्रोल नहीं गायब हुआ। वैसे ये थोड़ा सा चलता है तब भी ये गायब हो जाता है। चलो बहरहाल जो हमारा मेन टॉपिक था इंजन की स्मूथनेस चेक करते हैं इसकी। ठीक है, ये मैं हल्की हल्की रेस दे रहा हूँ। 4000 RPM पे वैसे ये लॉक हो जाती है। गाड़ी में कोई मिसिंग नहीं है, गाड़ी की पिक बड़ी बेहतरीन है। बाकी इसकी ट्राई लेके चेक करते हैं।
तो ट्राई में भी इंशाल्लाह क्लियर होगी, क्योंकि हमें अपने काम पे थोड़ा बहुत यकीन होता है। बाकी आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।